हमारी नाक में की दो नासिकाएं हैं। दोनों नासिकाएं दो भागों में विभाजित हैं, एक ईड़ा व दूसरी पिंगला। ईड़ा चंद्र से जुड़ी होती है, वह पिंगला सूर्य से जुड़ी हुई होती है। यानी कि ईड़ा हमारे शरीर में ठंडक बढ़ाती है, वहीं दूसरी ओर पिंगला हमारे शरीर में गर्मी को बढ़ाती है। तो हमें इन बीमारियों में अपने शरीर में गर्मी को बढ़ाना होता है। अकॉर्डिंग टू आयुर्वेद हम सूर्य प्राणायाम करेंगे। इन उंगलियों से लेफ्ट साइड से नाक को दबा लेंगे। वह अब आप यहां से इस तरफ से सांस लेंगे, राइट तरफ से। जब आप सांस पूरी तरह से ले लेंगे तो अंगूठे से अब राइट साइड को ब्लॉक करेंगे, वह लेफ्ट साइड से खोल कर देंगे, वह सांस को छोड़ेंगे। तो इस तरह से भी इसे किया जाता है।